एक दिन एक टीचर क्लास में पढ़ा रहा था कि अचानक उसने पूछा, बच्चों बताओ दुनिया की सबसे खतरनाक चीज क्या है। सब बच्चे सोचने लगे। फिर एक लड़का खड़ा हुआ और बोला, सर सबसे खतरनाक चीज आग है, ये सब कुछ जलाकर पूरे शहर को तबाह कर सकती है। टीचर ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, लेकिन इससे भी ज्यादा खतरनाक चीज है। अब सब बच्चे हैरान हो गए और गहराई से सोचने लगे। फिर क्लास का सबसे शरारती लड़का खड़ा हुआ और बोला, पहले कल आपको किसी से पैसे मिल जाएंगे अगर आप 3 सेकंड में लाइक और सब्सक्राइब करते हैं। 3, 2, 1। अचानक जग्गू खड़ा होकर बोला, सर आप सब गलत हैं। दुनिया में सबसे खतरनाक चीज मेरी माँ की खामोशी है। मुझे मालूम होता है कि मैं मुश्किल में हूँ, लेकिन अगर वो खामोश हैं तो मैं जानता हूँ कि मैं खत्म हो गया हूँ।